वो देखो बेटा ओजरी डॉल्फिन, ये बेटा ओजरी डॉल्फिन, समुद्री शेप। हाँ। समुद्री शेप, ये एक नया जानवर दरियाफ्त हुआ है हमारा। देखिए नाज़रीन, समुद्री भेड़, सब देखिए बेटे, देखिए अरबी शवाल पागलों की तरह हंस रही है। समुद्री कोई भेड़। बात इतनी बड़ी नहीं हुई जितनी बड़ी उसने बात बना दी हंस के। यार कितना प्यारा रहा है। वो देखो, वो देखो बेटे, ये सी व्यू है, सी व्यू है, इसको देखो सी व्यू। साइड में देखो, इस साइड में देखो सीवी। वो तो देखो सी व्यू, वाह वो देखें, वो स्क्रू ड्राइवर है, वो अपनी स्पिट्टी लेके जा रहा है पानी के अंदर से। अभी ये देखें नाजरीन आगे देखें, ये ना वो नाजरीन हम इधर देखें और आगे हमें दुनिया देखें। स्कूबा राइड, स्कूबा डाइविंग। वो सर देखें अभी आपको व्हेल मछली का नज़ारा मिलेगा। व्हेल मछली, व्हेल मछली। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड।